माता पार्वती कहने की हे पंडित जी महाराज मैं बताऊं जा जाओ जाता ही नहीं कोई आओ जाता ही तेरे काम बढ़ जाओ बूढ़ो देखकर छोट मत जियो और कोटी देखकर भगत मत जियो मेरी भाई बाबा जी के सगाई करा दो अरण बता दूं वर्ण बता दूं मंडी बता दूं रेबा की अगवाड़ी पारस पीपड़ी पछवाड़ी बड़की डाड़ी डाली बाई बगल में तान खदोने का नाम है चोला वाली झंगा वाली लहंगा वाली लुगड़ी वाली चंपड़ वाली एक तार एक तारो बाजे बाजे तीन तार सारंगी बाजे डमक डमक डमरू बाजे खोटा सो नौबत बाजे फूटो नंगा रो ढूंढो ना दियो यही सेवा के अमर सनिया का पेट ना दिया को मतबूल है तो देखो पार्वती को भेजो ब्राह्मण कैसे कैलाश पर्वत उड़ा दे भैया बोलो शंकर भगवान की हरि नामे नामे गोपाल नाम तारा कोई को में नाम की बलिहारी बलिहारी हरि को मेरे पर्वते सुमेर पर्वते पर्वतो कूद तो गयो बेर माया कोई कूद गयो बेर माया मम्मा मम्मा नरे कर मामा कूद गयो बेर माया हरे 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 भाई कूद तो गयो बेर माया अरे बम्बो मेरे अकरे बम्बो पंडित जी महाराज और बिया पान से मतलब पहुंच गया तो शंकर भगवान ने पंडित जी का कहना हर वगैरह छोड़ दिया पंडित जी ने पार्वती को नाम सुमरियो तो नार वगैरह ने रास्ता छोड़ दिया जो ही कहना सकता जावा लगे हो बोले बेटा ना दिया शंकर भगवान के बोला बोले बेटा ना दिया एक पंडित जी और अपना कैलाश पर्वत मारो बोले बाबा के रोटी को ले रहा है तो शंकर भगवान तो 12 साल की पलक लगा को और नसो तो करे और छम्मास में द्रम सोगो लेकिन ना दिया कुछ 6 महीना आदमी सूझे 6 महीना 5वीं सूझे ना दिया भयंकर बनी को चला गया लेकिन भगवान से मैंने आना सुबह से सरकारी पंडित जी धीरे धीरे कैलाश की चोटी पे पहुंच गए पार्वती ने बताया वो सारी चीज दिखाई लेकिन मैं बाबा जी दिखो नादियो दिखो पार्वती को नाम सुमरियो और पार्वती को नाम सुमरता है पंडित जी मंडी का गेट का है पहुंच गए और मंडी का मैं आजा क्यों तो बाबा जी बैठे हो एक लोग संत बैठे हो बाबा जी बैठे लिखे यही बीन है पार्वती को आप को यही बीन बताए बढ़िया आज जगह को निकाल जगह को निकाल जरूर जरूर आप यही कटी को देर चलाना तो इधर भगवान शंकर ने 12 साल की समाधि लगा रखी और इधर पंडित जी एक टांग से शंकर भगवान की तपस्या करवा कर लिया खड़े हो तो पंडित जी कैसे भगवान शंकर की 12 साल की तपस्या कर रहे हैं बोलो शंकर भगवान की जय हो अरे भोलेनाथ की पहले किया उलगी कभी डमरू वाला की पहले किया उलगी कभी भोलानाथ की पहले किया भोलेगी कभी रे दादी वाले की पहले किया भोलेगी कभी अरे भोलेगी कभी हरे
नगर से सजोर बिरामन के दर्शन में आयो प्राण नगर सूच लोग रामन के दर्शन में आयो रामन के दर्शन में आयो आकर के वाह देख बाबू देखे गड़ी गड़ी बोले बाबा की पलकिया झूले की कबरी की पलकिया फूले की कबीर जमरू द्वारा की पलकिया फूले की कबीर बोलो शंकर भगवान की जय हो। तो पंडित जी महाराज ने भगवान श्री राम की 12 साल की तपस्या करी। पंडित जी महाराज का उठ गया हनस, काया कुमला की बड़ी भरमना की काटी और बामण की मिल गई मां माटी में माटी